थोड़ा सा ऊपर आ जाइए। इसके भी गर्दन वगैरह बहुत दुखती रहती जी जी। सबसे पहले हम वर्टिब्रा को मैनिपुलेट करेंगे। अपर सर्वाइकल को मैनिपुलेशन। लूज रखिए ना। लूज। डिकम्प्रेस ऑफ सर्वाइकल। अब उल्टे हो जाइए ना। हाथ नीचे कर लीजिए। सीटी जंक्शन को मैनिपुलेट करेंगे। लूज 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 रखिए। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। लूज। पेन तो नहीं हुआ? नहीं। लूज। अब हाफ लेट जाइए ना, थोड़ा आगे आ जाइए किनारे पे। ऐसे एल्बो लॉक कर लीजिए। ये ऊपर। हाँ ऐसे। दिस मैनिपुलेशन ऑफ लंबर स्पाइन। हाँ लूज बॉडी ना, बॉडी लूज होगी। हाँ थोड़ा सा आगे देखिए हल्का सा। इसको स्ट्रेट रखिए लेग को। लंबी सांस लीजिए। हाँ छोड़िए। लूज बॉडी। लूज छोड़िए। बस ओके। अब उस साइड में है ना। इस साइड में आ जाइए, इस साइड में ना। वापस लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। लूज लूज रखिए। बस स्ट्रेट लेट जाइए। ऊपर से बेड को पकड़ लीजिएगा ना, बेड को। हाँ लूज लूज। लूज। अब खड़े हो जाइए। शोल्डर का मैनिपुलेशन करेंगे। लूज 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 रखिए। थोड़ा सा स्टिफनेस। लूज रखिए। इस पे मुट्ठी बैठेगा, खसका के इधर। लूज छोड़ देंगे, ऐसे लूज छोड़ दीजिए नेक को।
लूज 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 लूज, छोड़ दीजिए। आप खड़े रहिए, वॉक करिए। बाय सर।